क्या तुम्हें भी लगता है कि हिचकी तब आती है जब कोई याद कर रहा होता है? भाई 99% लोग किसी धोखे में हैं, असलियत में तुम्हारे अंदर कुछ और ही कलेश चल रहा होता है। चलो बताता हूँ पूरी बात। भाई ये जो हिचकी आती है ना, इसका असली विलेन है तुम्हारा डायफ्राम। ये तुम्हारे फेफड़ों के नीचे एक पर्दा होता है जो सांस लेने में तुम्हारी मदद करता है। पर जब तुम थोड़ा जल्दी जल्दी खाना ठूस लेते हो या फिर एकदम से ठंडा या गर्म पेट में डाल लेते हो, तो ये बेचारा डायफ्राम घबरा जाता है। अब ये डायफ्राम एकदम से झटका मारता है और तुम्हारा वोकल कॉर्ड तुरंत बंद हो जाता है, जिससे आवाज आती है हिचकी की। मतलब दिमाग और पेट के बीच में थोड़ा सा मिसकम्युनिकेशन हो जाता है। और लोग कहते हैं कि पानी पी लो या सांस रोक लो, पर भाई असल में तुम्हारे दिमाग को डिस्ट्रैक्ट करने का एक तरीका है। जब तुम सांस रोकते हो तो दिमाग को लगता है कि ओए ये तो निपटने वाला है, और वो हिचकी छोड़कर तुम्हारी जान बचाने में लग जाता है। तो बेटा याद बात कोई नहीं कर रहा, बस थोड़ा शांति से खाना खाया करो, नहीं तो हिचकी लेते लेते गेम बच जाएगा। वैसे तुम्हें लास्ट टाइम हिचकी कब आई थी? कमेंट में बताओ, देखते हैं कौन कितना बड़ा बुक